हेलो माय डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय चैनल नुपुर राकेश ब्लॉग्स। कैसे हो गाइस आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे हो। तो गाइस हम भी अच्छे हैं। थोड़ा तबीयत ख़राब है, मेरा होते रहता है गाइस तबीयत ख़राब। आदि का कुछ दिन पहले सर्दी हुआ तो मेरा उससे चालू हो गया सर्दी। तो बस इसलिए आवाज़ थोड़ा बैठा बैठा लग रहा है आपको, शायद आपको वॉइस पहुँच रहा है। तो गाइज़ हाँ, आज ना एक चैलेंज वीडियो बनाने वाले हैं गाइस। आप लोग का हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है गाइस। आप लोग बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किए हो। हम लाइव में आए थे उस समय भी आप लोग बोल रहे थे कि आप मतलब ये वीडियो रिक्वेस्टेड वाला। और हाँ, बाकी तो ऐसे आप लोग कमेंट करते ही रहते हो वीडियो के लिए, रिक्वेस्ट वीडियो के लिए। तो गाइस वही हम करने वाले हैं। तो गाइस आज हम करने वाले हैं स्नीजिंग विथ हैवी ब्लोइंग। तो ऐसे मेरा सर्दी है, गला बैठा है। तो पता नहीं अब कितना सीजनिंग हो पाएगा, नहीं पता। तो हर बार की तरह हम इस बार भी बहुत जन देखे है ना, ग्रेस लेके किए हो, फिर चिकनी पाउडर लेके किए हो। तो मेरे पास ना वो सब अवेलेबल नहीं है। चिकनी पाउडर यहाँ पे मिलता नहीं है और ग्रेस से मेरा होता नहीं है स्नेजिंग वगैरह, मेरे को तो खुजली होता है। तो गैस हर बार की तरह हम ना यहाँ पे वो जो खैनी हम खरीद के लाए थे उसका हम थोड़ा सा रख देते हैं हर बार, तो उसी के लिए हम करते हैं। तो गैस इसमें है खैनी, आपको हम दिखा रहे हैं। ओके गाइस, ये देखिए, ये देखिए इसमें है। तो इसमें हम करने वाले हैं स्नीजिंग। तो आप लोग ना बहुत जन कमेंट किए हो कि वॉमिट वाला वीडियो बनाओ। तो वॉमिट मेरे से होता नहीं है गाइस, और होता भी है ना तो ना हम मतलब मेरे को अकबकी लगता है, तो इसीलिए हम वॉमिट वाला वीडियो नहीं बनाने वाले हैं। तो सॉरी फॉर दैट। अगर हम फिर भी ट्राई करेंगे, अगर मेरे से होता है तो हम बनाने का कोशिश करेंगे। तो चलिए अभी ये वाला वीडियो बनाते हैं। तो चलिए यहाँ से हम ले लेते हैं, थोड़ा सा रख देते हैं यहाँ। ये देखिए थोड़ा सा हम लिए हैं। थोड़ा सा लिए गाइस। पाँच हो गया ना गाइस। तो 5 हुआ है। तो हम रुमाल खोज रहे थे, आप मुझे ये ना बहुत ही है। आज बहुत जल्दी लग रहा है हेवी, मतलब हेवी वाला जो फ्लूडिटी आता है ना, बहुत जल्दी आने वाला है क्योंकि यहाँ तक पहुँच चुका है। तो थोड़ा और लेते हैं। अब तक तो नहीं हो रहा है गाइस, थोड़ा ये हटा देते हैं, थोड़ा और लेते हैं ये वाला। थोड़ा और लिए है। आह 7।
8 9 10 11 12। देखिएगा ब्लिंक चालू हो गई। तो बहुत जन मेरे को रिक्वेस्ट किए थे नाक झाड़ने वाला, तो हम देख रहे हैं अभी। कितना 13। हम इसी से पूछ रहे गैस, ये हमको तो होना है ये दुपट्टा, तो इसीलिए हम इसी से पूछ रहे हैं। बहुत जन बोले नाक झाड़ के करो दीदी। ज्योति प्रकाश हमको कमेंट कर रहे हैं, तो प्लीज़ दीदी नाक झाड़ झाड़ के मतलब सर्दी निकालो हो, तो वही हम वीडियो एक ही साथ बना दे रहे गाइस, आप लोग देख लेना। देख सकते हो। पहले से हमको सर्दी था। आप लोग बहुत जन बोल रहे थे कि नाक झाड़ झाड़ के करो, बहुत ज़्यादा गिरना चाहिए, तो देखो ये बहुत ज़्यादा ही गिरा है। अभी तक हम हाथ में पकड़े हैं और स्लीजिंग करेंगे, देख सकते हो। एक और निकला। एक्चुअली बहुत सारा कपड़ा हमको धोना है, तो इसीलिए ये भी ख़राब दुपट्टा ही हो गया है, मतलब ख़राब नहीं हुआ है, एक्चुअली गंदा हो गया है, तो इसीलिए इसको भी धोना है, तो इसी में हम पूछ रहे हैं। तो इतना निकला और निकाल के दिखा रहे हैं। हालत आप देख सकते हो, और निकल रही है नाक से। नहीं आ रही, और थोड़ा देर है, लास्ट।
देखिए ब्लोइंग हो रहा है, देख सकते हो। देखो गाइस, यहाँ पे इतने सारे हैं, यहाँ पे भी है। और निकल रहा है गाइस, देखो। और ये देखो, बहुत सारे बोले थे ना आप लोग नाक झाड़ने के लिए, बहुत ज़्यादा निकलने के लिए, तो निकल चुके। ये हम अब फेंक दे रहे, मेरे से अब नहीं होगा स्नीजिंग। तो इतना सारा किए, आप लोग काउंट किए हैं पक्का? तो हम तो नहीं किए हैं, आप लोग शायद किए होंगे। तो कमेंट करके बताना गाइस कितना स्नीजिंग हुआ। तो देख सकते हो यहाँ पे हमने भर दी है, देखो इतने सारे यहाँ अभी किए हैं, और पहले बार तो ये सब किए थे। ये देखो गाइस, ठीक है। तो ज्योति प्रकाश जी, आपका हम कमेंट कर मतलब जवाब दिए हैं। बहुत दिन से, बहुत ज़्यादा दिन से आप रिक्वेस्ट कर रहे थे, प्लीज़ दीदी आप नाक झाड़ के स्नीजिंग करो, बहुत ज़्यादा करके। तो हमने कर दिए है गाइस। ये स्नीजिंग वीडियो देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा, यानी आपको आपका रिक्वेस्ट पूरा हो जाएगा। तो गाइस आज का वीडियो ना यहीं तक ख़त्म करते हैं। अब थोड़े जाते हम मुंह में पानी देते हैं, बहुत ज़्यादा हो गया है स्नीजिंग। तो गाइस हम लाइव आने वाले हैं बहुत जल्द। तो आप लोग भी प्लीज़ लाइव में ज्वाइन करना, सबको यहाँ के ज्वाइन करना गाइस। तो ऑल ऑफ यू टेक केयर, बाय बाय, एंड एडवांस हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल। तो ठीक है, टेक केयर, लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिए गाइस। बाय बाय, लव यू ऑल।